अब 2 साल के छोटे बच्चों को खांसी या सर्दी होने पर बिना डॉक्टरी सलाह के कोई भी कफ सिरप या खांसी की दवा देना खतरनाक हो सकता है। बता दें, इस उम्र के बच्चों की प्रतिरक्षा प्रणाली और शरीर के अंग पूरी तरह विकसित नहीं होते हैं, जिससे सामान्य दवाओं के भी गंभीर दुष्प्रभाव हो सकते हैं। कई बार खांसी की दवाओं में मौजूद तत्वों से बच्चों को चक्कर आना, उनिंदापन, उल्टी, तेज दिल की धड़कन या दौरे, सांस लेने में तकलीफ जैसी समस्याएं पैदा कर सकते हैं। कुछ मामलों में ये असर इतने गंभीर हो सकते हैं कि बच्चे की जान को भी खतरा तक हो सकता है। इसलिए 2 साल से कम उम्र के बच्चों को खांसी की कोई भी ओवर द काउंटर दवा देने से पहले हमेशा बाल रोग विशेषज्ञ से परामर्श लेना चाहिए और आमतौर पर इस उम्र के बच्चों के लिए घरेलू उपाय जैसे गुनगुना पानी, भाप लेना, स्तनपान और आराम अधिक सुरक्षित और प्रभावी माने जाते हैं। माता पिता को ये समझना चाहिए कि हर खांसी का इलाज दवा से करना जरूरी नहीं होता, खासकर जब बात इतनी नाजुक उम्र के बच्चों की